सबसे पहले ये इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, फिर इसका फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। लेट्स गो। आहा टमाटर बड़े मजेदार, वाह टमाटर बड़े मजेदार। आहा टमाटर बड़े मजेदार, वाह टमाटर बड़े मजेदार। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत बड़े बड़े टमाटर हैं। किस्मत वाला है भाई जो टमाटर को छू कर देख रहा है। तेरी भी जली ना। नीचे भी पाउडर डाल दे भाई। 1 किलो कितने का है टमाटर? पता नहीं। पापा मैं थोड़ा कम कमाऊंगा मगर खुश रहूंगा। अच्छा।